आलू की एक लंबी तारीख है जो जुनूबी अमेरिका के एंडेस इलाके में कदीम ज़माने से मलती है यह ख्याल किया जाता है कि आलू को पहले मकामी लोगों ने काश्त किया था जिसमें आज का जदीद पीरू तकरीबन सात हजार से दस हजार साल पहले है इनका तहजीब खास तौर पर एक अहम गज़ाई जरिया के तौर पर आलू पर बहुत ज्यादा इहिसार करती थी आलू ने सोलह सदी में यूरोप का रुख किया जिसे हस्पानवी फातेन ने वापस लाया जिन्होंने एंडीज में इसका सामना किया था इब्तदाई तौर पर आलू को शकूक व शुभहात का सामना करना पड़ा और यहां तक कि कुछ यूरोपियों ने इसे जहरीला भी समझा ताहम इसकी सख्ती गजाईत की कीमत और आब व हुआ में बढ़ने की सलाहियत बिलाखिर यूरोप में उसकी वसी पैमाने पर कबूलियत और काश्त का बाइस बनी आज आलू दुनिया की सबसे अहम ज़ाई फसलों में से एक है जिसकी काश्त मुख्तलि ममालिक में की जाती है और बहुत से पकवानों में इस्तेमाल होती है ये दुनिया भर के खानों में एक वर्सीटाइल और महबूब जज्व बन गया है जबकि आलू की अमरीका में एक तवील तारीख है इसकी इब्तदा एशिया में नहीं हुई ताहम आलू को सोलहव सदी में यूरोपी मतलाशियों और ताजरों ने एशिया में मुतारफ़ कराया था ये बिलाआ़िर बहुत से एशियाई ममालिक में एक अहम फ़सल बन गई जिसने उनके ज़री और पकवान के मनाजिर में हिस्सा डाला आलू को बगीर पाक व हिंद में सत्रह व सदी के अवाइल में पुर्तगालियों ने मुतारफ़ कराया था पुर्तगाली आलू को अपने तजारती रास्तों से हिंदुस्तान लाए और ये तेज़ी से पूरे ख़त्ते में फैल गया आलू ब़ीर पाक व हिंद के मतनोवे आबो में परवान चढ़ा और किसानों के लिए एक अहम फ़सल बन गया वक्त गुज़रने के साथ आलू भारत और पड़ोसी ममालिक में एक मक़बूल ग़ा बन गया जहां इसे मुख्तलिफ़ रिवायती पकवानों में शामिल किया गया आज आलू ब़ीरपाक व हिंद के बहुत से खानों में एक अहम ज़््व है और इसे हिंदुस्तान पाकिस्तान और बंग्लादेश जैसे ममालिक में बड़े पैमाने पर उगाया जाता है ये सवाल अक्सर पूछा जाता है पुर्तगेज़ी किस कस्म किस के आलू की कस्में लाए थे जवाब ये है कि आलू की वो मखसूस किस्म जो पुर्तगाली बेसग़ीर पाक व हिंद में लाए थे अच्छी तरह से दस्तावेज़ी नहीं है ताहम इस बात का इम्कान है कि उन्होंने आलू की एक किस्म मुतारफ़ करवाई जो इस वक्त यूरोप में आम थी जैसे सिविलिनम ट्यूब्रोसम की किस्म। इस किस्म में आलू की वसी अकसाम शामिल हैं जो साइज़ शक्ल रंग और जयक़ा में मुख्तलफ़ होती हैं पुर्तगालियों के ज़रिए लाए गए आलू के नमूने बेसग़ीर पाक व हिंद के आबो हुआ में उगने के लिए ढाल गए थे और इस ख़त्ते में आलू की काश्त और इस्तेमाल में हिस्सा डालते हैं चीन आलमी सतह पर आलू पैदा करने वाला सबसे बड़ा मुल्क है जो आलू की वसी अकसाम जैसे कि रसीट आलू सुर्ख आलू और मीठे आलू की काश्त करता है ये मुल्क आलू की मुख्तलिफ़ मसनवा जैसे आलू के चिप्स फ़्राइज़ और नशास्ता भी तैयार करता है हिंदुस्तान दुनिया में आलू पैदा करने वाला दूसरा सबसे बड़ा मुल्क है मुख्तलिफ़ के आलू उगाता है जिसमें सफ़ेद आलू सुर्ख़ आलू और उंगली वाले आलू शामिल है मुल्क आलू की मसनूआत की एक रेंज तैयार करता है जैसे चिप्स मुख्तलिफ़ साल और आलू पर मबनी पकवान रोस आलू की पैदावार में एक बड़ा खिलाड़ी है जो यूकॉन गोल्ड आलू पर्पल मेजिस्टी आलू और कैनीबैक आलू जैसी मुतनवे अकसाम काश्त करता है ये मुख आलू को का, आलू पेनकेक्स और पकौड़ जैसी मसनूआत में भी प्रोसेस करता है रियासतहाय है मतहद अमरीका आलू की पैदावार में एक कलीदी खिलाड़ी है जो कि रसियत आलू सुर्ख आलू और मीठे आलू जैसी वसी अकसाम को उगाता है ये मुर्क आलू की मकबूल मसनुआत जैसे फ़्रेंच फ़्राइज आलू के चिप्स और मुश्ड आलू तैयार करने के लिए जाना जाता है जर्मनी आलू का एक और बड़ा प्रोड्यूसर है जो फिंगरलिंग आलू अल बिल्यू पोटेटो और एडिरोंडेक बिल्यू आलू जैसी अकसाम काश्त करता है ये मुर्क आलू की मसनवात जैसे आलू का सलाद आलू के पकौड़े और आलू पेनकेक्स के लिए जाना जाता है पीरू एक ऐसा मुल्क है जिसमें आलू का भरपूर वर्षा है जहां आलू की मुख्तल अकसाम जैसे पापा उमरेला मोरा और हुआरू आलू की काश्त होती है ये मुख आलू के रिवायती पकवान जैसे काजे रीलेना पापास लाहुआनकेना और पापा लाहुआनकेना मसालादार पनीर की चटनी में आलू के लिए मशहूर है पोलैंड आलू का एक बड़ा प्रोड्यूसर है कुफरी ज्योति कुफरी चंदरमक्खी और कुफरी बादशाह आलू जैसी अकसाम को उगाता है ये मुख आलू की मसनुआत के लिए जाना जाता है जैसे कि आलू के पेनकेक्स पिरोगी जेड पटेटो पिरोगी और आलू का सूप बांग्लादेश आलू का एक काबिल जिक्र प्रोड्यूसर है जो डामिनेट आलू ग्रीनोला आलू और कार्डिनल आलू जैसी अकसाम काश्त करता है ये मुख आलू भरता मिश्र आलू आलू कॉप आलू के पकौड़े और आलू बेज, आलू का सालन जैसी आलू की मसनूआत तैयार करने के लिए जाना जाता है आलू की पैदावार में मिस्र एक अहम खिलाड़ी है जिसमें मुख्तलिफ़ किस्म के आलू उगाए जाते हैं जिनमें सपनिटा आलू हर्मिस आलू और लेडी रोजीटा आलू शामिल है ये मुख आलू की मसनूआत तैयार करने के लिए जाना जाता है जैसे बटा हरा आलू कोफ्ता आलू का सटो और आलू ग्रेटन अपनी ख़ुराक में आलू को अतदाल में और मतवाजन तरीक़े से शामिल करने से ़ाइत के फ़वाद मिल सकते हैं लेकिन उनके फ़वाद को बेहतर बनाने और किसी भी मुमकिन ख़राबियों को कम करने के लिए उनके हिस्से के साइज़ और खाना पकाने के तरीकों को जहन में रखना ज़रूरी है रोज़ाना आलू खाने के फ़वाद और नुकसान दोनों हो सकते हैं आइये फ़वाद और नुकसाना देखते हैं अगरचे रोज़ाना एक सौ ग्राम आलू खाना आमतौर पर महफूज है एक ये गज़ाइत से भरपूर आलू विटामिन और मदनियात का एक अच्छा ज़रिया है बशमूल विटामिन सी पोटेशियम और बी विटामिन जो कि मजमू सेहत के लिए ज़रूरी है दो एनर्जी बोसट आलू कार्बोहाइड्रेट्स का एक बड़ा ज़रिया है जो आपकी रोज़मर्रा की सरगर्मियों को तोानाई फराहम करते हैं हाई गिलियसिमिक इंडेक्स आलू में ग्लियमिक इंडेक्स ज़्यादा होता है जो खून में शुक्र की सतह में तेजी से इजाफे का सबब बन सकता है खासतौर पर जब इसे ज्यादा मेदार में इस्तेमाल किया जाए वजन में इजाफा आलू को ज्यादा खाना खासतौर पर जब मक्खन आ तेल जैसी चर्बी के साथ तैयार किया जाता है तो उनकी कैलोरीज की वजह से वजन में इजाफा हो सकता है एक की की आलू को ज्यादा दर्जा हरारत पर पकाने से एक की तश्कील हो सकती है जो एक ऐसा मुरकब है जो सेहत के लिए मुमकिन खतरात का बायस बन सकता है मुमकिन एलर्जी कुछ लोगों को आलू में मौजूद बास प्रोटीनों से एलर्जी हो सकती है जिससे एलर्जी का रद्द अमल होता है सेहत के हालात जैसे गाठ गुर्दे की बीमारियां, जियाबीतस हाई ब्लड प्रेशर आदिगर सेहत के मसाइल से निमटने के लिए ये ज़रूरी है कि आप किस किस्म के खाने खाते हैं बशमूल आलू दर्ज करदा अकसाम में से ये मशवरा दिया जाता है कि ज्यादा नशास्ते वाले आलुओं से परहेज करें आलू मुमकिन तौर पर खून में शुक्र की सतह को बढ़ा सकता है और जियाबीतस के मरीजों के लिए बेहतरीन इंतख्य नहीं हो सकता मज़ीद बरा मजद बाठ गुर्दे की बीमारियों में मुब्तला अफराद को अपने हालात को मौसर तरीके से मुनज़म करने के लिए महदूद करने की ज़रूरत पड़ सकती रोजाना 150 मिलीलीटर आलू का जूस सुबह खाली पेट और दिन भर खाने से पहले पीना सेहत के कई मुमकिन फवायद पेश कर सकता नंबर एक आलू का जूस हाजमा एंजाइम्स से भरपूर होता है जो हाजमे में मदद करता है और निजाम इनज़ाम को सेहतमंद रखने में मदद करता नंबर दो का ख्याल किया जाता है कि आलू के जूस में डिटॉक्सफाइन खसूसियात हैं जो जिसम को साफ करने और जिगर के काम को सपोर्ट करने में मदद देती है। नंबर तीन आलू के जूस में ऐसे मरक्बात होते हैं जो जिस्म में सोजिश को कम करने में मदद कर सकते हैं जोड़ों के दर्द जैसे हालात को मुमकिन तौर पर फायदा पहुंचाते हैं नंबर चार आलू का जूस पीना जल्द की सेहत को बेहतर बना सकता है दाग धब्बों को कम कर सकता है और सेहतमंद रंगत को फरोगत देता है नंबर पांच कम कैलोरी वाले मशरूब के तौर पर आलू का जूस उन लोगों के लिए एक अच्छा इख्तियार हो सकता है जो अपने वजन को संभालना चाहते आलू का रसबाज औकात कुदरती जिल्द की देखभाल के इलाज में उसकी मुमकिना एंटी एजिंग खसूसियात के लिए इस्तेमाल किया जाता है आलू के जूस में मौजूद एंटी ऑक्सीडेंट्स और विटामिन जैसे विटामिन सी और दीगर गजाई अज्जा जल्द की साख्त को बेहतर बनाने झुर्रियों की जाहिरी शक्ल को कम करने और जवान रंगत को फरोग देने में मदद कर सकते हैं कुछ लोगों का ख्याल है कि आलू के जूस को जिल्द पर लगाने से जिल्द को सख्त और चमकदार बनाने में मदद मिल सकती है जिससे वो ज्यादा जवान नजर आती है आलू का रस विटामिन सी विटामिन बी और एंटीऑक्सीडेंट्स जैसे ल्यूटीन और जैक्सींथेन का एक अच्छा जरिया है जो आंखों की सेहत के लिए फ़ायदा मंद है ये गज़ाई अज्जा आंखों को उम्र से मुतालिक मीकूलर इन्हता और आंखों के दीगर हालात से बचाने में मदद कर सकते हैं अगरचे मुतवाजन झज़ा के हिस्से के तौर पर आलू के जूस का एतदाल में इस्तेमाल आंखों की मजमू सेहत में मुआविन साबित हो सकता है लेकिन ये याद रखना ज़रूरी है कि आंखों की अच्छी सेहत को बरकरार रखने में कई अवामिल शामिल होते हैं जिनमें आंखों का बाकायदा मुआन सेहतमंद ज़िंदगी और आंखों को ज्यादा दबाव और नुकसान से बचाना शामिल है अगर आपको अपनी आंखों की सेहत या बसारत के बारे में खदशात हैं तो झाती मशवरे और रहनुमाई के लिए आंखों की देखभाल करने वाले किसी पेशावर से मशवरा करने की सिफारिश की जाती है और जब आप अदरक और हल्दी को मिक्स में डालते हैं तो उसके फवायद बढ़ जाते हैं अदरक अपनी सोजिश मुखालिफ खसूसियात के लिए मशहूर है जो जोड़ों के दर्द से लेकर हाजमे के मसाइल तक बेशुमार बीमारियों को दूर करने में मदद कर सकती दरी असना हल्दी एंटी का एक हकीकी पावर हाउस है जो उन परेशान कुनफरी रेडिकल्स को बेअसर करने में मदद करता है जो उम्र बढ़ने के अमल में हिस्सा डाल सकते हैं एक साथ ये किसी भी उम्र के मर्दों और औरतों के लिए हैरत अंगेज काम कर सकता है जाइत से भरपूर आलू का जूस जिसम को अंदर से परवरिश फराहम करता है जबकि अदरक और हल्दी की सोजिश और एंटी ऑक्सीडेंट खसूसियात सेहत के मसाइल की एक वसी रेंज को दूर करने में मदद कर सकती है इसे तंदुरुस्ती के लिए एक जाम नुक़ा नजर के तौर पर सोचें एक टैनिक जो गर्म चमक और मोड के बदलाव से लेकर जल्द के मसाइल और थकावट तक हर चीज़ को दूर करने में मदद कर सकता है ये जवानी का एक हकीकी अमर है आलू पर मबनी ये तैनिक वाकई कुदरत की तरफ से एक तोहफा है जो 50 साल से ज्यादा उम्र की खातिन को नए सिरे से जवान होने दोबारा जिंदा होने और दुनिया का मुकाबला करने के लिए तैयार होने में मदद कर सकता आलू का रस विटाम्स और मदनियत की एक सबसे भरा हुआ है जो मजमू सेहत और तंदुरुस्ती को बरकरार रखने के लिए ज़रूरी है हम विटामिन सी और बीछे के साथ साथ पोटेशियम आयरन और मैग्नीशियम की बात कर रहे हैं ये सब जिस्म के क़ुदरती अफ़ाल की हिमायत में अहम किरदार अदा करते हैं आलू हैरत अंगेज़ मरक्बात से भरा हुआ है जो जिल्द पर हैरत अंगेज़ काम करता है वो विटामिन सी से भरपूर होते हैं जो कोलिजिन की पैदावार को तेज़ करने और बारीक लकीरों की जाहिरी शक्ल को कम करने में मदद करता है और आलू में मौजूद विटामिन बी छह फरी रेडिकल से लड़ने और कबल अज वक्त बढ़ापे को रोकने में एक पावर हाउस है जिक्र करने की जरूरत नहीं आलू फुलिवोनाड्स और क्रोटेड्स जैसे एंटी का कुदरती जरिया है ये छोटे सपर हीरोज उन परेशान कुन ऑक्सीडेटिव तनाव को बेअसर करते हैं जो झुर्रियों का बायस बन सकते हैं और आलू में नशास्ता यह एक नर्म के तौर पर काम करता है मुर्दा जिल्द के खलियों को खत्म करता है और नीचे की ताजा जवानी की चमक को जाहिर करता है इसे आलू के नशास्ते की नमी बख्श खसूसियात के साथ जोड़े और आपको बोल्ड कोमल जिल्द के लिए एक नुस्खा मिलेगा मजीद आलू में जिंक और आयरन जैसे मदनियात की कसरत को मत भूलना ये सब जल्द की लचक को बरकरार रखने और कूलीजिन के टूटने को रोकने में अहम किरदार अदा करते हैं पुरानी तहजीबों में जंगजुओं के बारे में कहा जाता था कि वो आलू खाते हैं या मैदान जंग में बर्दाश्त के लिए आलू पर मबनी टैनिक इस्तेमाल करते हैं लेजेंड्स में बहादुर सिपाहियों के बारे में बताया गया है जो लॉन्ग मार्च और शदीद लड़ाइयों के दौरान अपने साथ आलू के खुश्क टुकड़े लेकर जाते थे कदीम जमाने में यूनान और रोम के ताकतवर जंगजू जंग में जाने से पहले अपने आप को मुश्द आलू और जड़ी बूटियों से मजबूत करते थे ख्याल किया जाता था कि आलू की नशास्तादार नशास्तादारज़ाइत से भरपूर फ़ितरत पायेदार तवानाई और बर्दाश्त फ़राहम करती है जो उन खौफनाक जंजुओं को मैदान जंग में अपनी ताकत और औरक़्वत बर्दाश्त को बरकरार रखने में मदद देती है क़दीम यूनान के ओलंपिक खिलाड़ी उनके बारे में भी कहा जाता है कि वो आलू पर मबनी टानिक इस्तेमाल करते हैं ताकि एथलेटिक्ज़म के अपने नाकाबिल यक़ीन कारनामों को बढ़ा सकें और ये रवायत जदीद दौर में चली आ रही है आज के एलियट एथलीट्स फुटबॉल के खिलाड़ियों से लेकर ओलंपिक तैराकों तक ने अपनी कारकरी और सेहत याबी को बढ़ाने के लिए आलू और आलू के रस की ताकत का इस्तेमाल किया है कदीम मिस्र की रानियों के बारे में कहा जाता है कि वो अपनी जवानी की चमक को बरकरार रखने के लिए आलू पर मबनी चेहरे के मास्क का इस्तेमाल करती थीं कलियोपेट्रा के बारे में मशहूर था कि वो हर रोज शावर से पहले गधे के दूध और गुलाब के तेल के साथ मिश आलू पेस्ट को पूरे जिस्म पर मास्क के तौर पर लगाती थी रोम की तमाम महारानियां और एलियट क्लास की खातें आलू की ताकत से अच्छी तरह वाकिफ थीं दे ग्राइंड पोटेटोज इन टू ए फाइन पीस्ट अ मिक्स इन ए टच ऑफ आलिव ऑल एन हनी एन स्लेदर इट ऑल ओवर देयर फेस एन बॉडी क्यास किया जाता है इस तरकीब ने रोम की महारानियों के लिए झुर्रियों की जाहिरी शक्ल को कम करने में हैरत अंगेज काम किया रोज की सारीनाज और अशराफिया की खातिन आलू की ताकत को जानती थीं, जिन्होंने अपनी जिल्द को कोमल और चमकदार रखने के लिए आलू की इस खुफिया तरकीब को इस्तेमाल किया था दे पटेटोज इन पीस्ड एन मिक्स गाट मिल्क एन एग वाइट्स एफ्टर मिक्सिंग अप्लाइंग ऑन फेस एंड बॉडी फॉर वैन आवर एंड वॉशिंग यूरोप की मिल कहीं भी आलू के इस मुजजे से कम आगाह नहीं थी हस्पानवी मलिका इजाबेल अव्वल के बारे में कहा जाता है कि वो उम्र बढ़ने की अलामत का मुकाबला करने के लिए आलू पर मबनी मास्क इस्तेमाल करती थीं जबकि इंग्लैंड की मलिका अलिज़बेथ अव्वल ने अपनी बेअब रंगत का सहरा रोजाना आलू के चेहरे पर डाला था दोनों ने कच्चे जंगल के शहद और घोड़े के दूध में मिलाकर आलू का पेस्ट इस्तेमाल किया। क़दीम फ़ारिस में मलिका और आला खवातन की कहानियां मलती हैं कि जवानी और चमकदार ज़िल्द को बरकरार रखने के लिए उनकी खूबसूरती के मामूलात में आलू समेत कुदरती अज्जा का इस्तेमाल किया जाता है अफ़साना ये है कि फ़ारसी ख़्वात अपनी जल्द को जवान बनाने और बुढ़ापे की अलामत का मुक़ाबला करने के लिए आलू पर मबनी खसूसी मास्क तैयार करती हैं वो आलू के पेस्ट में कस्तूरी और दही को धनिया के तेल के साथ तयशदा तनासब में मिलातीन और हर रोज़ नहाने से पहले इस्तेमाल करतीन अपनी खुराक में आलू को शामिल करना और आलू का रस पीना कई फ़ायदे पेश कर सकता है आलू विटामिन मदनियात और एंटीऑक्सीडेंट्स का भरपूर ज़रिया है, जो विटामिन सी पोटेशियम और फाइबर जैसे ज़रूरी गजाई अज्जा फराहम करते हैं आलू के जूस का इस्तेमाल हाजमे में मदद कर सकता है हाइड्रेशन को फ़रो देता है और उसके गजाई अज्जा की वजह से जल्द की सेहत को बेहतर बना सकता है खुलासा ये कि आलू और आलू का जूस मुतवाज़न ग़ा के हिस्से के तौर पर फ़ायदा मंद हो सकता है लेकिन ये ज़रूरी है कि उनका इस्तेमाल ज़हनी तौर पर और अतदाल के साथ किया जाए ताकि उनके सेहत के फ़वयद को ज्यादा से ज्यादा हासिल किया जा सके जबकि मुमकिन खराबियों को कम से कम किया जा सके